काचीगुड़ा के सुंदरनगर इलाके में एक दिलखराश आतिजिदगी का हादसा पेश आया, जहां एक रिहायशी मकान में एयर कंडीशनर में शॉर्ट सर्किट के बाइस अचानक आग भड़क उठी। इस अफसोसनाक वाकये में 2 साला मासूम बच्चे की मौत वाक़ई हो गई, जबकि एक और बच्चा शदीद तौर पर जख्मी हुआ, जिसे फौरी तौर पर इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड और पुलिस मौके पर पहुंच गई और आग पर काबू पाया गया। पुलिस ने वाकये की जांच शुरू कर दी है। वाकये के बाद इलाके में खौफ व हिरास फैल गया, जबकि मुतासरा खानदान गम की हालत में है। वाकये से मुताल्लिक मज़ीद तफसीलात का इंतजार किया जा रहा है।